आज रायगंज बर्ड सेंचुरी सिर्फ एक टूरिस्ट स्पॉट नहीं, ये एक रिमाइंडर है कि जब ह्यूमंस नेचर के साथ बैलेंस बनाए रखते हैं तो वाइल्ड लाइफ अपने आप लौट आती है। लोकल फॉरेस्ट डिपार्टमेंट और कंजर्वेशन ग्रुप्स ने यहाँ नेस्टिंग ग्राउंड्स को प्रोटेक्ट करने के लिए काफ़ी काम किया है। इसका रिजल्ट माइग्रेटरी बर्ड्स की पॉपुलेशन हर साल बढ़ते ही जा रहा है।